بسم الله الرحمن الرحيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم students. I hope you all are fit and fine at home. I'm your English teacher and I'm here with another video for grade 10, and that is about unit 1, simplicity and humility of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. And in today's lecture we are going to read the second paragraph of unit 1. My dear students, as you all know that we had discussed the first paragraph in our previous video. We had discussed a lot of qualities of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam's personality. So today we are going to discuss the second paragraph, that what is there in a second paragraph. So now come to page number 2 and listen to me carefully. Look at your book. Abu Umama bin Salba reported the companions of the Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam mentioned the life of the world before him. के हजरत अबू बिन सलबा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों में से एक थे, उन्होंने क्या मेंशन किया, उन्होंने किस चीज़ का तस्करा किया, आपके सामने क्या चीज़ रखी. द लाइफ ऑफ द वर्ल्ड बिफोर हिम, दुनिया की ज़िंदगी आपके सामने रखी, ठीक है, दुनिया की ज़िंदगी का तस्करा किया आपके सामने. द लाइफ ऑफ द वर्ल्ड, जिसके पीछे आजकल वी ऑल आर रनिंग आफ्टर द लाइफ ऑफ द वर्ल्ड. ही सेड, now let us see that who said, Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Now let us see that what was the reply of the Holy Prophet sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Do you not hear? Do you not hear? Look at the question mark. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam is asking question from his companions, that do you not hear? Do you not hear? क्या तुम सुनते नहीं? क्या तुम सुनते नहीं? Simplicity in life is part of faith. Simplicity is part of faith. He had repeated these lines twice. What did he say? Simplicity in life is part of faith. Sadgi hamare iman ka hissa hai. Sadgi iman ka hissa hai. Just like cleanliness, jis tarah safai nisf iman hai. Theek hai? And also cleanliness is next to godliness. Same is the case here. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam said, simplicity is a part of faith. Ke sadgi bhi iman ka hissa hai. Sadgi iman ka hissa hai. Theek hai? Ke you should be simple and humble because it is a part of faith. Aapki iman ka hissa hai. Aur agar ek cheez aapki iman ka hissa hoti hai, to it means ke aapne, you need to follow those rules. You need to follow all those things. Look at the next paragraph. Now let us see. In lifestyle, diet and manners, he was simple and humble. Now what did the writer say? In lifestyle, unki tarze zindagi mein, lifestyle, the way you lead your life, diet, khuraak mein, and manners, aur tor aur atwar mein, tareekon mein, manners mein, kya the wo? He was simple and humble. ठीक है, के वो सादा और आजिज थे अपने तर्ज ज़िंदगी में. द वे ही यूज़ टू लीड हिज लाइफ, अपनी खुराक में, द वे ही ईट, मैनर्स, उनके तौर और अतवार में वो बिल्कुल सादा और आजिज थे. ठीक है, एज़ यू ऑल नो द होल चैप्टर इज़ अबाउट द सिंप्लिसिटी एंड हम्बलनेस ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. सो we are going to discuss about the simplicity and humbleness of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam's personality throughout the chapter. Saleh ibn Saad, one of Muhammad sallallahu alaihi wasallam's companions, said the Rasul sallallahu alaihi wasallam of Allah did not see bread made from fine flour from the time Allah sent him as a Rasul until he died. Now look at this line. कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक साथी ने क्या कहा, उन्होंने क्या बताया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हु वॉज वेरी क्लोज टू अल्लाह, हु वॉज वेरी डेयर टू अल्लाह, डिड नॉट सी ब्रेड मेड फ्रॉम फाइन फ्लोर, उन्होंने कभी आटे से बनी हुई रोटी देखी भी नहीं थी. फ्रॉम द टाइम अल्लाह सेंट हिम एज अ रसूल अनटिल ही डाइड, कि अपनी बोसत से लेके, ठीक है, कि जब से वो रसूल बने थे तब से लेके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वफात तक आटे से बनी हुई रोटी देखी भी नहीं थी. दीज लाइन्स आर वेरी हार्ट टचिंग एंड इमोशनल. सिमिलरली आयशा सेड,
The mattress of Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam on which he slept was made of leather stuffed with the fiber of date tree. Now look at this line. के हज़रत आयशा ने क्या कहा कि द मैट्रेस ऑफ द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस बिस्तर पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोते थे ऑन विच ही स्लेप्ट कि जिस पे वो सोया करते थे वॉज मेड ऑफ लेदर चमड़े से बना हुआ था स्टफ्ड भरा हुआ था व्हाट वॉज इट स्टफ्ड विद द फाइबर ऑफ डेट ट्री अब खजूर के पत्तों से भरा हुआ था ठीक है किस चीज से भरा हुआ था खजूर के पत्तों से भरा हुआ था सो लुक एट द लाइफ ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला ने तमाम जहानों के खजाने उनके कदमों में रख दिए थे ठीक है बट ही वॉज सच टाइप ऑफ अ पर्सन दैट ही हु वॉज नॉट इंटरेस्टेड इन वर्ल्डली डिजायर वो दुनिया की ख्वाहिशात के पीछे भागने वाले नहीं थे वो सादा और हम्बल और आजजी वाली जिंदगी गुजारना पसंद करते थे और वो जिंदगी गुजारना पसंद करते थे जो अल्लाह ताला को पसंद थी ठीक है ये दुनिया की जिंदगी तो पानी है ठीक है ये तो फानी है ये तो खत्म हो जाने वाली है इससे हमें कोई फायदा हासिल नहीं होता लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को देख के हमें इस चीज का एहसास होता है कि हमें भी अपनी जिंदगी वी शुड ऑल्सो लीड अवर लाइफ एज सिंपल एज वी कैन नाउ कम टू द नेक्स्ट पेज पेज 3 अमर इब्ने अल हारिस वन ऑफ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम्स कंपेनियंस सेड दैट व्हेन द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डाइड कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों में एक अमर इब्ने अल हारिस थे के सहाबियों में से एक थे साथियों में से एक थे सेड दैट व्हेन द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डाइड कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वफात पाई ही लेफ्ट नाइदर मनी नॉर एनीथिंग एल्स एक्सेप्ट हिज वाइट राइडिंग कि उन्होंने ही लेफ्ट नाइदर मनी ना तो उन्होंने कोई पैसा जमा पूंजी छोड़ी नॉर एनीथिंग एल्स ना कुछ और एक्सेप्ट हिज वाइट राइडिंग म्यूल सिवाय एक खच्चर के ठीक है जिसकी वो सवारी किया करते थे और क्या कलर था उस खच्चर का वाइट सफेद हिज आर्म्स उनके हथियारों के एंड अ पीस ऑफ लैंड विच ही लेफ्ट टू चैरिटी और जमीन का एक टुकड़ा था या एक कितना जमीन था कि जिसको आपने खैरात कर दिया ठीक है चैरिटी मीन खैरात में दे देना सो लुक एट द लाइफ ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हैड नथिंग उनके पास कुछ भी नहीं था दुनिया की दौलत से दुनिया की चीज़ों से तो कभी उन्होंने ही नेवर एवर लव्ड ऑल दीज थिंग्स ठीक है ही लेड अ वेरी वेरी सिंपल लाइफ ठीक है उनके पास सिर्फ ये तीन चीज़ें थी एक वाइट राइडिंग म्यूल था हिज आर्म्स उनके कुछ हथियार थे एंड अ पीस ऑफ लैंड और एक कितना ज़मीन था ज़मीन का छोटा सा टुकड़ा था जो कि उन्होंने वो भी खैरात में दे दिया था ठीक है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिव्ड दिस हार्ड लाइफ टिल ही डाइड ऑल्दो द मुस्लिम्स ट्रेजरी वॉज एट हिज डिस्पोजल नाउ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिव्ड दिस हार्ड लाइफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मुश्किल ज़िंदगी गुजारी टिल ही डाइड कब तक गुजारी अपनी मौत तक आखिरी लम्हों तक उन्होंने ये सख्त ज़िंदगी गुजारी ही लेड अ वेरी वेरी हार्ड लाइफ ओके अनटिल ही डाइड ऑल्दो द मुस्लिम ट्रेजरी वॉज एट हिज डिस्पोजल अगरचे क्या था कि दुनिया के जो ख़जाने थे मुसलमानों के जो ख़जाने थे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में अल्लाह ताला ने रख दिए थे ठीक है वो सब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इख्तियार में थे लेकिन फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह ताला के दिल के बहुत करीब थे हु वॉज वेरी क्लोज टू अल्लाह हार्ट बट स्टिल ही लेड अ वेरी हार्ड लाइफ द ग्रेटर पार्ट ऑफ द अरेबियन पेनेंसुला वॉज मुस्लिम अब जजीरा अरब का जो ज़्यादातर हिस्सा था वो मुसलमान हो चुका था ठीक है एंड द मुस्लिम्स वर विक्टोरियस आफ्टर 18 ईयर्स ऑफ हिज मिशन और मुसलमान आपके मिशन के 18 साल बाद फतह हासिल कर चुके थे आप वी ऑल नो अबाउट द मिशन ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठीक है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिशन के 18 साल बाद मुसलमान जो थे वो फतह हासिल कर चुके थे सो this is enough for today we will continue with the next paragraph inshallah in our next video I hope you all have understood my lecture
and try to read the next paragraph as well at home and revise the previous also, because it's a very good and interesting chapter. It is about the life of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, and you will learn a lot of good things about the life of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. Theek hai, so we will continue with the next paragraph inshallah in our next video. I hope you all have listened to me attentively and carefully. Thank you so much for today. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma.